जैसा कि आप देख रहे हैं ये सारा आइस इकट्ठा हो रखा है। ये मैंने कवर के ऊपर से उतारा है और इसकी कंप्लेंट ये थी जो कूलिंग नहीं कर रहा था। तो हमने इस कवर को ओपन किया है। ये आप देख सकते हैं बहुत मोटी आइस आई हुई है इसके ऊपर। ये कॉइल के ऊपर भी बहुत मोटी जमी हुई है बर्फ़। इसकी वजह से क्या होता है, एयर सर्कुलेशन बनता नहीं है। और ये इसका डक्ट भी देख सकते हैं ओपन है। इसका जो डंपर होता है यहाँ लगा हुआ है ये भी ओपन है, फिर भी दूसरी साइड कूलिंग नहीं आ रही थी क्योंकि इसका मेन रीज़न यही था, एयर सर्कुलेशन बन नहीं रहा था इसका। ये फ्रिज साइड है, इसमें भी कूलिंग नहीं हो रही थी।